बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं मियाँ वाली से आया हूँ, मेरा नाम है उस्मान। कमर में दर्द की वजह से मैंने एक वीडियो देखी थी, इसी वजह से मैंने रब्ता हुआ। पहले भी काफ़ी दर्द हो रहा था, काफ़ी चेकअप करवाया, इधर उधर गया, काफ़ी अल-शफ़ा में भी गया था, वहाँ से मेडिसिन ले ली, मगर कोई फ़र्क नहीं आया। फिर उसके बाद फ़ेसबुक में एक मैंने वीडियो देखी थी, वहाँ से ये CPT में, तो वहाँ पे मैंने रब्ता कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे आ गया, यहाँ पे आके मैंने चेकअप करवाया और अभी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो भी भाई जिस पे लिए कमर में दर्द हो रहा है, वो जहाँ पे आके अपना इलाज करवाएं, कहीं ऑपरेशन या कोई मेडिसिन के ऐसा कोई यूज़ ना करें, वो यहाँ पे आके अपना चेकअप इलाज करवा सकते हैं। मेहरबानी, शुक्रिया।